हेलो पेट लवर, दिस साइड अंशुमन फ्रॉम चिंगडॉग। तो फैमिलीज, आज आप लोगों के बीच फिर से एक अमेजिंग डील लेके आए हैं जर्मन शेफर्ड बेबीज़ के अंदर। दोस्तों 3 जर्मन शेफर्ड बेबीज़ हमारे पास अवेलेबल होने वाले हैं लॉन्ग कोट के अंदर, और बहुत ही शानदार क्वालिटी में पपीज़ होने वाले हैं। दोस्तों क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं। प्राइस की बात की जाए दोस्तों, तो प्राइस होने वाला सिंगल मेल पपी का 12,000 रुपये। बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस है। जिसको भी लेना नीचे दिए गए नंबर पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और भाई जो भी हमारे चैनल पर नया है, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही अमेजिंग ऑफर हम अपने चैनल पे